चैनल यू वाचिंग सुपर मोटो व्लॉग वीडियो। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ कि कैमरा के सामने मेरा हिंदी बोलने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है। और मैं वैसे भी मैं बंगाली हूँ, बंगाली बात करता हूँ और हिंदी बोलने में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि आगे वीडियो में भी आपको समझ आने में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए पहले से मैं माफ़ी चाहता हूँ। और आपको तो थंबनेल देख के पता चल गया होगा कि किसके ऊपर मैं आज वीडियो बनाने वाला हूँ, तो आगे पूरा वीडियो देखते रहिए। वीडियो का मेन जो टॉपिक है वो है ट्यूबलेस टायर पंक्चर के बारे में है। अब देखिएगा, टायर का जो साइड वाला हिस्सा होता है वहाँ पर कभी भी अगर छेद हो जाता है, आपका पंक्चर हो जाता है, तो कोई भी मैकेनिक रिपेयर नहीं करना चाहता, बताता है कि अंदर से ट्यूब लगाना पड़ता है। मेरे साथ भी हुआ। मैंने करीब 1 महीना हुआ है नया एमआरएफ का टायर लगाया हुआ हूँ मेरा बाइक पे। और मेरा पंक्चर हो गया, मतलब जो पेरेक था वो सीधा घुस के साइड से निकल गया। और मैंने भी मैकेनिक के पास दिखाया तो मैकेनिक ने बोला कि इसमें ट्यूब लगाना पड़ेगा। सो जहाँ पर हुआ था मेरा पंक्चर हो गया था, तब तो हवा नहीं बैठ रहा था मुझसे, मतलब टायर बैठ जा रहा था। तो मुझको मेरा कोई और रीज़न नहीं था, मेरे को वो ट्यूब लगाना पड़ा। तो मेरा सामने वाला जो मेरा एक मैकेनिक है उसने बताया कि ये ट्यूबलेस फिर से बना देगा। तो मैं आज वहाँ पर ही जाने वाला हूँ, जाके वो टायर रिपेयरिंग करने वाला हूँ। मैं भी देखूँगा, आप भी मेरे साथ रहिए, आपको भी समझ में आ जाएगा और मेरे को भी समझ में आ जाएगा। आप पूरा वीडियो देखते रहिए कैसे साइड वाला हिस्से में बनाया जाता है। और आप भी, आपके साथ भी अगर ऐसा कुछ होता है तो आप भी ऐसा करके ही बनाइए। ट्यूबलेस टायर के अंदर ट्यूब मत लगाइए इतना, क्योंकि भाई ट्यूबलेस टायर बहुत महंगा होता है भाई। ठीक है, पूरा वीडियो देखते रहिए। सो भाई लोग, ये देखिए, ये जो आप देख सकते हैं ये वाला छेद, यहाँ पर ही मेरा पंक्चर हुआ है। यहाँ से घुसा था पेरेक और यहाँ से निकल गया, तो यही रिपेयरिंग होगा साइड वाला। अभी पहला जो काम है, इसको घिसना पड़ेगा हम लोगों को। घिसने के बाद यहाँ पर ग्लू लगाना पड़ेगा, देख लीजिए। देना थोड़ा, ये देखिए, ये फेविक्विक का ग्लू है। तो ये थोड़ा सा आप जो देख रहे हैं, आपको शायद लग रहा होगा कि ये क्या है। ये क्या है, चून जैसा है, छेद को भरने के लिए, मतलब छेद को अंदर से भरने के लिए, फिर उसके बाद बाहर से उसको सील किया जाएगा। तो छेद को भरने के लिए ये ग्लू देकर, फेविक्विक देकर इसके ऊपर ये छेद वाला हिस्सा वो सील किया जा रहा है। आप देख करिए।
एक साथ देंगे, ऐसे थोड़ी होगा। अरे इसमें देखिए ना आप क्या क्या होगा। अच्छा अच्छा। ऐसे ही थोड़ी करेंगे। क्या देखा है? क्या दिया गया था? सस्ता मतलब और ये मेरा बाहर वाला जो हिस्सा है इसको भी सेम प्रोसेस के साथ सील किया जा रहा है, मतलब छेद को भरा जा रहा है। अरे आप कमाइए ना मोटा।
ये देखिए, ये है ट्यूबलेस वाला व्हील, आप सभी को शायद पता होगा। और ये अच्छा व्हील है, ओरिजिनल व्हील है, यहाँ पर हमको कह रहा है। अब इसको इन पे सेट करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो आप छेद देख रहे हैं, यहाँ पर लगने वाला है। और इसको थोड़ा सा घिस लिया जा रहा है, ताकि टायर बैठ सके अच्छे से। और व्हील का जो मुंह है उसको भी घिस लिया जा रहा है कि अच्छे से बैठ सके, मतलब हवा ना निकले। यही ओरिजिनल व्हील है। हाँ, नया गाड़ी में यही लगाता है। और ये व्हील के ऊपर लगा दिया है थोड़ा सा ग्लू, जिससे हवा ना निकले। और ये हमारा रिम हो गया है पूरी तरह से तैयार। आप रिम पे ऊपर टायर लगवाने का बारी है। और अगर आप यहाँ पर आके काम करवाना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, लोकेशन का लिंक। और मेरा जो पूरा मिला के चार्ज पड़ा है वो है, लेबर चार्ज पड़ा है 200 रुपया का, और 150 रुपया का बिल, मतलब पूरा ऑल टोटल मिला के हुआ 350 रुपया। आप भी आइए यहाँ पर काम करवाइए।
सो फ्रेंड्स, ये हमारा जो टायर है ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी देख सकते हैं आप लोग, यहाँ से पूरा सील हो चुका है, कोई हवा नहीं निकल रहा। और जो लोग कहता है कि नहीं बनता ये साइड में पंक्चर होने से, वो झूठ है। देखिए कि हमारा ट्यूब भी पड़ा हुआ है, अब तो ये पूरा बेकार हो गया मेरा 300 रुपया। तो मेरा काम पूरा हो चुका है, तो अगले वीडियो मिलते हैं घर पे। तो चलिए, तो ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर आपको अच्छा लगा है तो फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। और मेरा एक और बंगाली व्लॉग वीडियो चैनल है, मैं वहाँ पर ट्रैवल का वीडियो डालता रहता हूँ। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर भी जाके आप सब्सक्राइब कीजिए। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। सो फिर मिलते हैं, आप सपोर्ट करते रहिए, मैं नया वीडियो लाता रहूँगा। सो बाय।